जी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं गया था ये ट्रेल 4 पे। तो व्हेन आई वाज गोइंग अपसाइड देयर वाज नथिंग, बट व्हेन आई केम डाउन व्हाइल कमिंग बैक वी फाउंड समथिंग लाइक दिस शिट। तो जो भी जाता है इस नेचर पे, बराए मेहरबानी नेचर को ख़राब ना करें। तो अगर आपसे ये चीज़ बर्दाश्त नहीं है तो फिर घर पर रहिए प्लीज़। थैंक यू।